दोस्तों अक्सर हम कहते रहते हैं कि मैं गुजरात से हूँ, मैं मुंबई से हूँ, मैं दिल्ली से हूँ, पर आज वो वक्त आ चुका है कि हमें कहना है कि मैं भारत से हूँ और मैं भारतीय हूँ। दोस्तों अभी 15 अगस्त गई और हमने फेसबुक, इंस्टा और व्हाट्सएप पे स्टेटस रखे थे कि आई लव माई इंडिया। तो दोस्तों आज वो दिन आ चुका है कि हमें वो प्रूव करना है कि यस आई लव माई इंडिया। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि फ्लड के कारण केरला की सिचुएशन क्या है। लाखों लोग बेघर हो चुके हैं और 300 से भी ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई है। दोस्तों प्रे करने से कुछ नहीं होगा, हमें पे भी करना होगा और उसी के लिए गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जहां पे उन्होंने एक अकाउंट ओपन किया है। आपको उस अकाउंट की डिटेल्स यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही होगी। आप डायरेक्टली उस अकाउंट में जाके पे कर सकते हो, कंट्रीब्यूट कर सकते हो। दोस्तों हम कितने पैसे वेस्ट करते हैं, कोई नई मूवी आई हम तुरंत देखने चले जाते हैं, 250 से 300 रुपए उसमें वेस्ट कर देते हैं। तो क्यों ना हम इस बार हमारे देश के लिए हेल्प करें, केरला के लोगों के लिए हेल्प करें। सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है, आपसे जितना हो सके उतना कंट्रीब्यूट कीजिए। 10 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए, जितना भी हो सके उतना आप कंट्रीब्यूट कीजिए और उन्हें हेल्प कीजिए। दोस्तों हो सकता है कि आपके 50 या 100 रुपए से 2 या 3 लोगों को खाना मिल रहा हो, और ये सिर्फ गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम भारतवासी हैं और हमने ये तय किया है और हम बोलते भी है कि मेरा भारत महान और मेरे भारतीय सब भाई बहन हैं। तो हमें आज वो दिखाना है, वो करके दिखाना है। दोस्तों आपके बस थोड़े से कंट्रीब्यूशन से काफी सारे लोगों को हेल्प मिल सकती है। और इस वीडियो को शेयर करें। आपको लगता है कि जो इंसान कुछ कंट्रीब्यूट कर सकता है, सिर्फ 10 रुपए, 50 रुपए, जो भी आपसे हो सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप 100 रुपए, 200 रुपए, 1000 रुपए ट्रांसफर करो और फंड आप डोनेट करो, नहीं, आपसे जितना हो सके उतना करो और इस वीडियो को शेयर करो ताकि लोग भी कंट्रीब्यूट कर सके। अगर आप 10 लोगों को शेयर कर रहे हो और 10 लोगों में से एक भी बंदा अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है तो वो आपने कंट्रीब्यूट किया उसी के बराबर है। तो हम ट्राई करते हैं कि हम कुछ हेल्प कर पाए, हम साथ मिलके कुछ कर पाए और हम फिर से बोल सके कि यस मेरा भारत महान, आई लव माई इंडिया। दोस्तों बहुत सारे लोग हेल्प करना चाहते हैं लेकिन लोगों को पता ही नहीं है कि ऐसा भी इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने लिया है। सो प्लीज इसे शेयर कीजिए ताकि लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस हो और लोग इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताएं और इससे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हेल्प पहुंच पाए। तो इसीलिए दोस्तों लास्ट में हम बस इतना ही कहना चाहते हैं कि कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे भारत जैसा।